के डॉग को ना ऐसे प्रॉब्लम आती है एक बार रिवर्स स्नीजिंग की, ठीक है। अब ये ठीक कैसे करते हैं मैं बताता हूँ। जैसे आपके डॉग को कभी भी ऐसा ना डरना नहीं है, घबराना नहीं है। इसका माउथ ना ऐसे पकड़ लेना है और एक नोज़ बंद कर लेनी है, ठीक है। ये देखो, बस थोड़ी देर ये ऐसे ना रिलैक्स करेगा, फिर इसको रिलैक्स कर देना है। बस जैसे उसको आराम मिल जाएगा ना, खुद ही हट जाएगा। ये देखो, अब आराम मिला तो खुद ही हट गया। भाई कभी कभी ना इसका ना गियर बॉक्स फंस जाता तो भाई ऐसे आवाज़ करने लग जाता है। तो भाई इसको ठीक करने का इलाज यही है, बस जैसे मैंने आपको बताया। एक हाथ आपको सीधा मुंह के अंदर रखना है और एक से नोज़ पकड़ लेनी है। जब तक ये रिलैक्स होगा ना, खुद ही हट जाएगा।